सच कहता हूँ अब तेरी हर एक नसीहत याद आए। तू कहती थी अपने घर की रूखी सूखी अच्छी है, झूठी है दुनिया की दौलत तेरी ममता सच्ची है। क्यों छोड़ा मंदिर जैसा घर, क्यों छोड़ा मंदिर जैसा घर, सोचूं और पछताऊं माँ। दूर हूँ मैं, मजबूर हूँ मैं, तेरे पास मैं कैसे